पहले आज हम पढ़ेंगे इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। सो इकोनॉमिक एक्टिविटी और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होता है? इकोनॉमिक एक्टिविटी का जो काम होता है वो क्या होता है, मतलब मेन मोटिव क्या होता है? प्रॉफिट अर्निंग। और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी का मेन काम क्या होता है? साइकोलॉजिकली सेटिस्फैक्शन। इकोनॉमिक एक्टिविटी का मेन काम क्या है? प्रॉफिट अर्न करना। और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी का मेन काम क्या है? साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन। उनका मेन मोटिव क्या नहीं है? प्रॉफिट अर्न करना नहीं है। इनका है, एग्जाम्पल लेते हैं जैसे चैरिटी, कि प्रॉफिट अर्न हो ना हो हमें मतलब नहीं है प्रॉफिट से, हमें बस लोगों को सही चीज़ें प्रोवाइड करवानी है, चैरिटी करना है। और इसका एक एग्जाम्पल क्या है? लॉयर जब कोई काम करता है तो प्रॉफिट अर्न करने के ही मोटिव से करता है। और एक और एग्जाम्पल अगर लें, अ टीचर टीचिंग इन स्कूल। टीचर क्या कर रही है? स्कूल के अंदर पढ़ा रही है। किस मोटिव से? जिससे उसको सैलरी मिलेगी। और नॉन इकोनॉमिक के अंदर एक और एग्जाम्पल अगर हम लेंगे तो क्या होगा? अ टीचर टीचिंग हर डॉटर। कि एक टीचर अपनी डॉटर को पढ़ा रही है, कोई मोटिव उसका प्रॉफिट अर्न करना नहीं है, सिर्फ उसको एजुकेशन प्रोवाइड करना है। मतलब कि उसकी डॉटर पढ़ लिख जाए, उसका मेन मोटिव क्या है? पढ़ाना। और इसके अंदर टीचर का मेन मोटिव क्या है? सैलरी मिलेगी, इसलिए वो पढ़ा रही है। सो इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी समझ आया? नेक्स्ट अब बात करते हैं बिजनेस की। बिजनेस क्या है? बिजनेस क्या है? इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है? जिनका मेन मोटिव होता है प्रॉफिट अर्न करना। नेक्स्ट क्या है? इनका काम क्या है? प्रॉफिट अर्न करना। नेक्स्ट, बिजनेस क्या करता है? प्रोडक्शन करता है। किसकी? गुड्स एंड सर्विसेज की। और क्या करता है? सेल करता है। जब प्रोडक्शन हो जाती है तब क्या करता है? ये उन सामान को, गुड्स और सर्विसेज को बेच देता है, और जिससे इनका प्रॉफिट अर्न हो जाता है। आई बात समझ?